वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। आज एक सैटेलाइट स्पीकर का अनबॉक्सिंग करूंगा और उसका साउंड टेस्ट। 4 इंच सैटेलाइट स्पीकर है, 8 ओम इम्पीडेंस है, 40 वाट इसका पीक पावर है। ये स्वीटन कलकत्ता का कंपनी है, वेस्ट बंगाल। ऑक्टिन इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चर करता है इस कंपनी का सारे प्रोडक्ट। स्पीकर को चेक करने के लिए मैंने इसको खोल दिया था। स्पीकर के ऊपर का जो पॉलीथीन है उसको मैं हटा लेता हूँ। पैकिंग के बाहर जो लिखा हुआ है इसके पीछे भी वही लिखा हुआ है, स्वीटन कलकत्ता सैटेलाइट स्पीकर 8 ओम 40 वाट पीक पावर। इसको आप होम थिएटर सिस्टम में सैटेलाइट की तरह यूज़ कर सकते हो, जैसे कि 2.1, 4.1, 5.1, 7.1, जैसे TDA 2030, TDA 2050 या फिर TPA 3116D2 पे भी आप इसको काम में ले सकते हो। बहुत अच्छा क्वालिटी का साउंड आपको मिलेगा। इसको देख के आपको थोड़ा सा अंदाज़ा मिल जाएगा, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। प्रीमियम देखने में भी लगता है और है भी प्रीमियम क्वालिटी का। इसका स्पाइडर भी काफ़ी हार्ड है, कौन भी अच्छे से जाम करता है, आप देख सकते हो। इसके लिए तो अच्छा है सैटेलाइट स्पीकर के लिए। और इसमें जो मैग्नेट लगाया गया है ये 7215 का मैग्नेट है। सैटेलाइट स्पीकर के हिसाब से तो काफ़ी बड़ा है। एनक्लोजर पे सेट करने के लिए ये जो राउंड शेप दिया गया है ये 4 इंच का है। इसमें बेस आपको काफ़ी अच्छी तरह से मिलने वाला है। और इसका ये पॉजिटिव टर्मिनल दाएं तरफ है और बाएं तरफ नेगेटिव है। कॉन आप देख लीजिए, ये बहुत अच्छा कॉन है, काफ़ी मोटी भी है, अच्छा बजता है। जब चलेगा तो आपको पता चलेगा, साउंड टेस्ट जब करूँगा। आगे से आपको दिखा देता हूँ कितना जाम कर सकता है ये कॉन, इतना है। इसका जो सराउंड है ये कपड़े का सराउंड है, देखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इसका जो डस्ट कैप है आप देख सकते हो, चमकता रहता है, अच्छी बात है, देखने में अच्छा लगेगा। और इसका जो वॉइस कॉइल है वो 19.8 mm है। एक बात ध्यान रहे, ये 4 इंच का सैटेलाइट स्पीकर है। ज़्यादातर सैटेलाइट स्पीकर 3 इंच का होता है। इसके लिए आपको अलग से एनक्लोजर बनाना पड़ेगा। डबल होल किया गया है, एक करीब है और एक बाहर की तरफ है। और एक बार इसका स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। इसका नॉमिनल डायमीटर है 102 mm, नॉमिनल इम्पीडेंस 8 ओम, RE 6 ओम, पावर हैंडलिंग AES 10 वाट, प्रोग्राम पावर 20 वाट, पीक पावर 40 वाट, वॉइस कॉइल डायमीटर 19.8 mm, प्रोडक्ट वेट 450 ग्राम। और इसका मैग्नेट साइज है 72 × 15 mm। फटाफट इसका कनेक्शन कर लेता हूँ। इस स्पीकर को टेस्ट करूँगा मैं TPA 3116D2 पे बना हुआ, सिंगल IC पे बना हुआ बोर्ड पे। इस बोर्ड का रिव्यू वीडियो मेरे चैनल में है, मैं आई बटन पे दे दूँगा, आप देखते रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना, और कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट ज़रूर करना। ये जो एनक्लोजर है मैंने 3 इंच के लिए बनाया था, इसमें 4 इंच तो फिट नहीं होगा, फिर भी आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। थोड़ा सा अंदाज़ा तो आपको लग ही जाएगा।
अगर ये स्पीकर आप ख़रीदना चाहते हो तो www.sweetonspeaker.com पे जाइए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसका जो प्राइस है वो 580 रुपया 2 सैटेलाइट स्पीकर का। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा, वहाँ से जाके आप खरीद सकते हो। आपका कीमती वक्त मुझे देने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया।